हमारे गार्डन में आजकल हो रही है मोगरा के फूलों की बरसात और गार्डन खुशबू से भरा रहता है। क्या बात कर रहे हैं? आपके मोगरा के पौधे में फूल नहीं आते? कुछ टिप्स बताती हूँ। सबसे पहली बात, कोई भी सीजन चल रहा हो, मोगरा को हर 2 महीने में खाद देनी है। घर में बनी हुई कॉम्पोस्ट या गाय के गोबर की खाद दीजिए। दूसरी और बहुत जरूरी बात, स्प्रिंग सीजन में मोगरा की प्रूनिंग करना बहुत जरूरी है, तभी फूल आएंगे। तीसरी बात, मोगरा या जैस्मिन के गमले की मिट्टी में पानी खड़ा नहीं रहना चाहिए, यानी वाटर लॉगिंग नहीं होनी चाहिए, वरना जड़ें गल